लेकिन अब 2-4 दिन से पानी के बहाव में काफ़ी इजाफा हो गया है। कि आगे जाऊँ या ना जाऊँ, और काफ़ी मेरी फसलों को भी नुकसान हुआ है। नहीं सर, कई तो घर यहाँ पे डूब गए हैं, लेकिन कईयों ने नकल मकानी कर ली है। वो ज़्यादातर सिटी में चले गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान मियाँ मोहम्मद अदनान आजज़ और आज मैं मौजूद हूँ कमालिया दरियाए रावी के पुल के नीचे। यहाँ पे मैं खड़ा हूँ। आप देख सकते हैं कि दरियाए रावी का जो पानी का बहाव है वो काफ़ी बढ़ रहा है आहिस्ता आहिस्ता। ये मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके तो ये देखें कि ये जो पुल है, यहाँ नीचे खड़े होकर लोग जो हैं वो एंजॉय किया करते थे, लेकिन आज पानी का जो बहाव है वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा है। ये कमालिया का पुल है और पुल के नीचे हम इस वक्त खड़े हैं। पानी का बहाव हम आपको दिखा रहे हैं। अभी दूर दराज इलाकों में ख़तरे की कोई बात नहीं है, लेकिन जो नज़दीक वाले इलाके हैं, जो नज़दीक लोग घरों में रहते हैं, उनके लिए ये काफ़ी ख़तरे की निशानी है कि ये लोग यहाँ पे रह रहे हैं और उनका पानी का जो बहाव है वो ऐसा-ऐसा बढ़ रहा है, वो उनकी ज़िद में। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि किसी भी हादसात की सूरत में यहाँ पे बेड़ियाँ जो हैं वो भी खड़ी की गई हैं। कभी भी कुछ भी कोई भी मसला यहाँ पे खड़ा होने के बाद ये जो रेस्क्यू करने वाले अदारे हैं वो भी उन्होंने कश्तियाँ जो हैं वो यहाँ पे खड़ी कर दी हैं और किसी भी हादसे की सूरत में वो अलर्ट जारी कर सकते हैं कि यहाँ पे लोग जो हैं वो आने से गुरेज़ करें, क्योंकि यहाँ पे पानी का बहाव जो है वो आहिस्ता-आहिस्ता बढ़ रहा है। ये मैं दरियाए रावी के इस जानिब हूँ जहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा आ चुका है। ये आप पुल देख सकते हैं कि असल पुल जो है वो हमारे पीछे है और जो पानी का ज़्यादा मकदार में आना है वो ये पुल के साथ-साथ जो सड़क जा रही है चीचावतनी रोड के साथ जाके मिलती है। ये पुल के साथ-साथ आप देख सकते हैं कि कितना पानी का यहाँ पे जो है वो बहाव आ चुका है और यहाँ पे जितने भी लोग रहते थे वो ये जगह छोड़ के अभी चले गए हैं, क्योंकि यहाँ पे पानी का बहाव ज़्यादा है इसलिए। लेकिन मैं आपको आगे जाके भी दिखाता हूँ कि यहाँ पे हम अभी तो नीचे खड़े हैं ना, तो पानी का जो वो असल ये वाला है, क्योंकि पुल जो है वो यहाँ पे बनाया गया है, लेकिन पानी जो है ये दोनों तरफ से इन सड़कों को घेरे में लिए हुए हैं। ये सारा जितना भी हम आपको दिखा रहे हैं ये सारा अभी अभी जो पानी आया है ये सारा अभी आया है। लेकिन यहाँ पे जो रिहाइश पज़ीर लोग हैं उनका कहना है कि अभी पानी बहुत ज़्यादा यहाँ पे है, लेकिन आम रूटीन में ये जो पुल आपको नज़र आ रहा है ना, इनके जो थंबले आपको नज़र आ रहे हैं, ये पिलर नज़र आ रहे हैं आपको, ये पानी से बहुत नीचे होते हैं, क्योंकि लोग यहाँ पे आते हैं, एंजॉय करते हैं, यहाँ पे बैठ के मछली खाते हैं, यहाँ पे बैठ के आम वगैरह खाते हैं, तो यहाँ पे एंजॉय करने के लिए सेल्फियाँ लेने के लिए आते हैं। लेकिन ये पानी के बहाव की वजह से ना लोग जो हैं वो बहुत कम हो गए हैं यहाँ पे आने, और पानी का बहाव आप खुद ही देख सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ पे अभी तक तो कोई ऐसा ख़तरा महसूस नहीं हो रहा कि जिसकी वजह से इलाकों को अलर्ट जारी किया जा सके कि यहाँ पे पानी का बहाव है इसलिए आप यहाँ पे आना छोड़ दें। लेकिन यहाँ पे अभी तक जो दूर दराज इलाके हैं ना उनको अभी तक नहीं ख़तरा, लेकिन कभी भी किसी भी वक्त जो है ना ये ख़तरा बढ़ सकता है, क्योंकि पानी का बहाव आहिस्ता आहिस्ता जो है वो बढ़ रहा है। तो कमालिया के जितने भी यहाँ पे लोग आते हैं तो वो उनको कहना चाहूँगा कि यहाँ पे जब आएँ तो बड़े एहतियात के साथ, क्योंकि सावन का महीना है, तो यहाँ से कोई भी चीज़ जो निकल के आपको ना जहरीली चीज़ वो चिमट सकती है और आपकी मौत भी हो सकती है। इसलिए यहाँ पे आने से थोड़ा सा गुरेज़ करें, क्योंकि पानी का जो बहाव है वो आहिस्ता-आहिस्ता बढ़ रहा है। तो यहाँ पे हमारे साथ एक शहरी मौजूद हैं जो यहाँ के रहायशी हैं, उनसे जानते हैं कि ये पानी का बहाव जो है अभी ज़्यादा हुआ है या फिर पहले से ही ये जो इतना पानी है ये आता है। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर ये बताइए कि ये जो पानी इतना आया है ये पहले से ही ये नॉर्मल है या फिर अभी ये इतना पानी आया है या फिर हमें लग रहा है, क्योंकि हमारे यहाँ तो यहाँ पे पहली मर्तबा, या आप यहाँ के रहायशी हैं? सर मैं यहाँ का रिहायशी हूँ, कमालिया से आया हूँ। जी। ये पानी पहले इतना नहीं था।
पहले हम आते थे यहाँ, ये पॉइंट बना हुआ, वहाँ पे फ्रूट वगैरह खाते थे, मछली वगैरह बना कर खाते थे, इंजॉयमेंट करते थे। लेकिन अब 2-4 दिन से पानी के बहाव में काफ़ी इजाफा हो गया है। तो यहाँ हमारी ये देख लें आप, फसल भी लगी हुई थी। तो मैं फसल वगैरह को देखने आया था कि चलें, पानी का पता लगा था कि पानी का बहाव ज़्यादा हो गया है, तो फसल को देख लें। लेकिन यहाँ आया हूँ तो पानी का बहाव इतना ज़्यादा है कि खौफ हो रहा है कि आगे जाऊँ या ना जाऊँ, और काफ़ी मेरी फसलों को भी नुकसान हुआ है। तो अच्छा, आपका जो मकान है, आपका घर है, वो इधर ही है या फिर वो शहर से ये दरिया रावी से काफ़ी दूर है? नहीं सर, वो दरिया रावी से काफ़ी दूर है। जो इसके नज़दीक के घर हैं ना आसपास, जो आप शायद आपको कैमरामैन दिखा सके, वो काफ़ी मुतासर हुए हैं। ये जो मकान मुतासर हुए हैं, इन्होंने कोई एहतियाती तदाबीर नहीं किया कि वो यहाँ से उठ के चले जाएँ, कि यहाँ भी बैठे हैं अभी तक? नहीं सर, कई तो घर यहाँ पे डूब गए हैं, लेकिन कईयों ने नकल मकानी कर ली है। वो ज़्यादातर सिटी में चले गए हैं। तो मेरी यही रिक्वेस्ट है कमाली वालों से कि एहतियात कीजिए। जब पानी का बहाव कम हो तो तब आए इंजॉयमेंट करने, तो लिहाजा एहतियात ज़रूरी है। जी, आपने एक शहरी की बात सुनी कि यहाँ पे पानी का बहाव जो है वो काफ़ी बढ़ चुका है, और उन्होंने अपील की है कमालिया के लोगों से कि यहाँ पे एंजॉयमेंट करने के लिए ना आएँ। अपने अगर घरों में रहते हैं, यहाँ पे नज़दीक में घर है, तो आपने एहतियाती तदाबीर जो है फ़ौरन अपनानी है, या फिर 1122 या फिर जितने भी अदारे हैं पाकिस्तान के, पंजाब के, तो उनसे आपने राब्ते में रहना है। किसी भी वक़्त कुछ भी हो सकता है, इसलिए आप अपना एहतियात कीजिए। कैमरामैन ज़ुबैर, मियाँ ज़ुबैर के साथ मियाँ अदनान आजिज़, कमालिया।